अरे ये चिंटू पैसे वापस कब करेगा भाई? उधार लेने में तो बेचारे देने में अकड़ जाते हैं। शे, शर्म भी नहीं आती। कैसे कैसे लोग। मुझे मेरा ही पैसा वापस नहीं मिल रहा। रिश्तेदारी में इंसान लौट जाता है भाई पर बोलो तो आफत ना। अरे ये कहाँ जा रही है बन ठन के भाई? पैसा वापस नहीं और मेकअप पूरा किया है। तो मेकअप की जरूरत ही नहीं मुझे, नेचुरल स्मार्ट हूँ। क्या करूँ, कैसे पैसे वापस लूँ अपने? कुछ तो आइडिया निकालो। नहीं दूंगा उधार।